बचपन में एक किस्सा सुना करते थे कि किसी कब्रिस्तान में एक शख्स ने रात के वक्त नाश के साथ जिना किया बादशाह वक्त एक नेक सिफत इंसान था उसके ख्वाब में एक सफेद पोश आदमी आया और उसे कहा कि फलान मकाम पर फलान शख्स इस गुनाह का मर्तकब हुआ है और उसे हुक्म दिया कि उस जानी को फौरन बादशाही दरबार में लाकर मुशीर खास के उहदे पर मुकर किया जाए बादशाह ने वजह जाननी चाहिए तो फौरन खाब टूट गया वो सोच में पड़ गया बहरहाल सिपाही रवाना हुए और जाए वकोवा पर पहुंचे वो शख्स वही मौजूद था सिपाहियों को देखकर वो भोकला गया और उसे यकीन हो गया कि उसकी मौत का वक्त आन है उसे बादशाह के सामने हाजिर किया गया बादशाह ने उसे उसका गुनाह सुनाया और कहा आज से तुम मेरे मुशीर खास हो दूसरी रात बादशाह को फिर ख्वाब आया तो बादशाह ने फौर उस सफेद पोश से इसकी वजह पूछी कि एक जानी के साथ ऐसा क्यों करने को कहा गया सफेद पोश ने कहा अल्लाह को उसका गुना सख्त नापसंद आया चूँकी उसकी मौत का वक्त नहीं आया था इसलिए तुमसे कहा गया कि उसे मुशीर बना लो ताकि वो ऐश में पड़ जाए और कभी अपने गुनाह पर नादिम होकर माफी न मांग सके क्योंकि उसकी सजा आखिरत में तय कर दी गई है मरते दमते दम तक वो एश में गर्क रहेगा बल्कि खुश भी होगा कि जिस गुनाह पर उसे सजा दी जानी चाहिए थी उस गुनाह पर उसे आला उहदा मिल गया सो इसे गुमराही में रखना मकसद था जब गुनाहों पर आसानी मिलने लगे तो समझ लेना आखिरत खराब हो गई और तोबा के दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। क्या आज ऐसा नहीं है बार बार गुनाहों का मौका मिलता है हमें और कितनी आसानी से मिलता और कोई पकड़ नहीं होती हम खुश हैं एश में हैं सच का रास्ता दुश्वार होता है इसमें बेशुमार तकलीफें होती हैं आजमाइशे मुसीबतें सब होती हैं मगर गुनाह का रास्ता हमेशा हमवार होता है अल्लाह हम सबको हिदायत दे अस्सलाम वालेकुम